हेलो एवरीवन। अगर आपके घर में कोई रेस्पिरेटरी पेशेंट है जिसको कोमोबिटीज़ है जैसे कि आईएलडी, अस्थमा, सीओपीडी और आप लोग कहीं जाने का प्लान कर रहे हैं स्पेशली हाई एल्टीट्यूड पे, तो अपना एक फॉलोअप पल्मोनोलॉजिस्ट या रेस्पिरेटरी स्पेशलिस्ट से करके जाएं, क्योंकि हाई एल्टीट्यूड पे जाने पे आपको दिक्कत हो सकती है, रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम हो सकती है। क्योंकि हाई एल्टीट्यूड पे जाके आपको ब्रीदिंग में दिक्कत हो सकती है, आपकी ऑक्सीजनेशन में प्रॉब्लम हो सकती है। तो एल्डरली पेशेंट्स और कोमोबिटीज़ वाले पेशेंट्स, अगर आप हाई एल्टीट्यूड पे जाने का प्लान कर रहे हैं तो बेटर है अपने पल्मोनोलॉजिस्ट से मिले, और कोई स्पेसिफिक इमरजेंसी मेडिकेशंस हैं अगर आपको वहाँ दिक्कत होती है तो उसको लेकर जाएं। थैंक यू।